हेलो एवरीवन। सो आज की जो पोएम है दैट इज़ द वॉइस ऑफ द रेन। और इसमें क्या है कि जो पोएट है वो बैठा हुआ है, एक दिन बारिश हो रही है, तो ये एक इमेजिनरी वे में बारिश से पूछता है कि बताओ, तुम अपने बारे में कुछ मुझे बताओ और ये बताओ कि तुम्हें किसने क्रिएट किया, तुम इतने सुंदर क्यों हो। तो फिर इसे जो बारिश की बात समझ में आई और ये जहाँ तक ट्रांसलेट कर पाया, उसने इसको इस पोएम के थ्रू हमें बताने की कोशिश की है। सो नाउ लेट्स स्टार्ट द पोएम। एंड हु आर्ट दो, सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शार। मैंने पूछा तुम कौन हो, तुम किसकी रचना हो। मैंने पूछा उस हल्की सी गिरती हुई बारिश से। विच स्ट्रेंज टू टेल गिव मी एन आंसर। तो उसने कहा कि उसने जो कुछ मुझे बताया तो ये थोड़ा स्ट्रेंज है बताना, थोड़ा मुश्किल है इस बात को बताना कि बारिश का क्या जवाब था। तो एज ईयर ट्रांसलेटेड, तो जो कुछ मुझे समझ में आया वो मैं ट्रांसलेट करके आपको बता रहा हूँ। तो बारिश कहती है आई एम द पोएम ऑफ अर्थ। मैं अर्थ की पोएम हूँ, मैं अर्थ की पोएम हूँ। सेड द वॉइस ऑफ द रेन, बारिश की आवाज़ ने कहा। एटर्नल आई राइज इम्पैल्पेबल आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी। मैं आकाश तक जाती हूँ, और कैसे जाती हूँ? इम्पैल्पेबल। इम्पैल्पेबल मीन्स अनटच्ड। ठीक है, तो मैं आकाश तक पहुँचती हूँ और मैं बिल्कुल ही अनटच्ड रहती हूँ, क्योंकि जब इसको थोड़ा अगर हम साइंटिफिकली बात करें तो क्या होता है, इवेपोरेशन होता है। तो जो भी मतलब उसमें डर्ट वगैरह होता है वो ऑलरेडी नीचे रह जाता है ज़मीन के पानी का, और केवल जो प्योर वाटर होता है वो आपका ऊपर जाता है इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर। सो एटर्नल आई राइज इम्पेल्पेबल आउट ऑफ द लैंड एंड बॉटमलेस सी। तो ये मैं कहाँ कहाँ से ऊपर जाती हूँ? लैंड से हो, मतलब मैं लैंड से भी ऊपर जाती हूँ और बॉटमलेस सी से भी ऊपर जाती हूँ। ऐसा सी जिसकी गहराई का कुछ पता ही नहीं है। अपवर्ड टू हेवन, और मैं सीधा आकाश की तरफ जाती हूँ। वेंस वैगली फॉर्म्ड ऑल टुगेदर चेंज्ड, जहाँ पर मैं कंबाइन होकर के अपने फॉर्म को मैं बदल लेती हूँ। एंड येट द सेम, लेकिन फिर भी मेरा अस्तित्व वही रहता है। जब बारिश का पानी जब वाटर जो होता है, वो जो वाटर वेपर आपका अर्थ पे होता है, तो जब ये वहाँ यहाँ से आकाश में जाता है तो आकाश में जाने के बाद ये बादल का फॉर्म ले लेता है। बट बादल के अंदर अभी भी पानी उसी फॉर्म में होता है जिस फॉर्म में पानी जनरली होता है। आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट एट मीज डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब। आई डिसेंड, डिसेंड मतलब गेट डाउन। तो मैं नीचे आती हूँ टू लेव द ड्रॉट, ड्रॉट को फिनिश करने के लिए। एटमीज़ जो एटम्स होते हैं, ठीक है, और डस्ट लेयर ऑफ द ग्लोब, जो एटम्स हैं, डस्ट है मतलब जो छोटे से छोटा पार्टिकल भी है अर्थ का, तो उसकी प्यास को बुझाने के लिए मैं ज़मीन पर उतरती हूँ। एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वर सीड्स ओनली लैटेंट अनबॉर्न। और उन डस्ट में, उस ज़मीन में बहुत सारे सीड्स थे, बहुत सारे बीज थे जो पड़े हुए थे, लेकिन वो कैसे थे? वो खामोशी से पड़े हुए थे, वो अनबॉर्न थे, अभी तक उसमें लाइफ भी नहीं थी, अभी वे लाइफलेस थे। एंड फॉर एवर बाई डे एंड नाइट, तो ये था कि मतलब जब बारिश आती है तो फिर उसमें लाइफ आ जाती है और फिर से वो उसका जन्म होता है और वो बड़ा हो जाता है। एंड फॉर एवर बाई डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन। और दिन रात, हमेशा हमेशा के लिए दिन रात मैं अपनी ही ओरिजिन को मैं लाइफ देती रहती हूँ। तो यहाँ पे सीधा वो जो रेफरेंस है दैट इज़ ऑफ वाटर साइकिल, कि जो वाटर साइकिल है तो ये क्या, ये एक कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है जो हमेशा चलता रहता है। ज़मीन से बारिश ऊपर जाती है, मतलब ज़मीन से वेपर ऊपर जाता है, फिर वो बारिश के फॉर्म में नीचे चला आता है। एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट, और मैं इसको और दिन ब दिन खूबसूरत बनाते चली जाती हूँ। For song is showing from its birthplace after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns. तो अब यहाँ पे ये बात इसमें ब्रैकेट में लिखी हुई है। तो अब ये पोएट अपने आप से कह रहा है कि फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस। ये जो सॉन्ग था जो मैंने अभी आपको सुनाया, द सॉन्ग ऑफ द रेन,
तो जो अपने बर्थ प्लेस से निकला, इसका बर्थ प्लेस क्या है? बर्थ प्लेस इज़ द हार्ट ऑफ द पोएट। ठीक है, ये पोएट के हार्ट से निकला। आफ्टर फुलफिलमेंट, तो अब इसका काम पूरा हो गया, इसने अपना मैसेज आप सब तक पहुंचा दिया। वंडरिंग, जो अब तक कहीं भटक रही थी, रेग्ड और अनरेग्ड, ड्यूली विद लव रिटर्न्स। और फाइनली ये अब इस गीत का काम पूरा हो गया, जो मैसेज देना था वो पहुंच चुका दूसरों तक। अब उसके बाद ये जो पोएम है जो इस पोएट ने लिखी हुई है, ये फिर से इस पोएट के दिल में जा कर के दफन हो गई, या इसके दिल में वापस लौट गई। आई होप यू अंडरस्टूड इट।